स्टोरी टाइम एक दिन जंगल में एक छोटा सा शिरखार शेर पैदा हुआ जिसका नाम ऊ सोनो ऊ था सोनो का जिस्म नर्म और सुनहरी था और उसकी आंखें चमक रही थीं जैसे दो जवाहरात। वो अभी बहुत छोटा था मगर दिल में बड़ी मोहब्बत और तजस्स रखता था एक दिन सोनो अपने दोस्तों के साथ खेलते हुए जंगल के एक खूबसूरत हिस्से में पहुंचा जहां एक बहुत बड़ी सूरजमक्खी खड़ी थी सूरज मक्खी की पत्तियां सुनहरी और चमकदार थीं और वो सूरज की रोशनी में और भी ज्यादा दिलकश लग रही थी सोनू हैरत से सूरज मक्खी को देख रहा था तुम कितनी खूबसूरत हो सोनू ने खुश होकर कहा सूरज मक्खी ने हंसते हुए जवाब दिया शुक्रिया छोटे शेर। तुम भी बहुत प्यारे हो सोनू ने एक लम्हे के लिए सोचा और फिर कहा तुम हमेशा यहां खड़ी रहती हो सूरजमक्खी ने मुस्कुराकर कहा जी हाँ मैं हमेशा यहाँ रहती हूँ लेकिन जब तक सूरज की रोशनी मुझ पर पड़ती रहती है मैं हमेशा चमकती रहती हूँ सोनो बहुत मुतासिर हुआ यानी तुम हर दिन चमकती रहती हो इसने सवाल किया हाँ यही मेरी जिंदगी का मकसद है जब सूरज चमकता है तो मैं भी चमकती हूँ और दूसरों को खुशी देती हूँ सूरजमक्खी ने बताया सोनू को सूरजमक्खी की बातें बहुत पसंद आईं वो समझ गया कि जैसे सूरजमक्खी अपनी रोशनी से सबको खुशी देती है वैसे ही इसे भी दुनिया में मोहब्बत और खुशी बानकनी चाहिए सोनू ने कहा मैं भी कभी न कभी तुम्हारी तरह बनूंगा जो सबके दिलों में खुशी भरेगा सूरजमक्खी ने सोनू की तरफ मुस्करा कर देखा और कहा तुम जरूर ऐसा करोगे सोनू तुम्हारी दिल से मोहब्बत कभी जाय नहीं जाएगी सोनू खुश होकर वापस अपनी मां के पास दौड़ने लगा दिल में एक नया आजम और मोहब्बत का जज्बा था वो जानता था कि वो भी अपनी जिंदगी में दूसरों को खुशी देने के लिए सूरज मक्खी की तरह चमक सकता है और यूं सोनू ने जिंदगी का एक कीमती सबक सीखा कि मोहब्बत और खुशी वो चीजें हैं जो हर जगह फैल सकती हैं बस दिल से दीनी पड़ती है